अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी तो दोस्तों ये देखें, मैं जो है ना टाइमर चैन इस मोटरसाइकिल की नई डाल रहा हूँ और आपको दिखाता हूँ इसकी टाइमर चैन का क्या हालत हुई पड़ी है। हमारे साथ जुड़े रहिए। ये देखें दोस्तों, ये टाइमर चैन के बोल्ट मैंने खोल लिए हैं। अब मैं इसका मैग्नेट खोल रहा हूँ। ये देखें, मैग्नेट चंबा जो है ना मैंने मैग्नेट में फंसा दिया है और ये 14 नंबर का जो बोल्ट है ये मैंने खोल लिया है। और अब जो है ना ये मैग्नेट कूलर लगाऊंगा और मैग्नेट कूलर को अच्छे तरीके से टाइट करूंगा और ये मैग्नेट जो है ना मैं बाहर निकालूंगा। टाइमर चैन नई डालने के पूरा तरीक़ाकार मैं दिखाता हूँ आपको। हमारे साथ जुड़े रहिए। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें। ये देखें दोस्तों, ये मैग्नेट कूलर है और इसको जो है ना मैग्नेट में फिट करेंगे और ऐसा ऐसा से टाइट करेंगे और ये बाहर निकल आएगा। और ये देखें दोस्तों, ये मैग्नेट मैंने निकाल लिया है बाहर। और अब जो है ना ये हैमर सेट से ये प्लेट खोलेंगे। ये मैग्नेट प्लेट है, इसको अच्छे तरीके से इसके बोल्ट जो है ना खोलेंगे और प्लेट को बाहर निकालेंगे। ये देखें दोस्तों, ये मैंने प्लेट के जो दो बोल्ट थे वो खोल लिए हैं और अभी ये प्लेट मैं इसकी जो है ना बाहर निकालने वाला हूँ। ये देखें दोस्तों, ये पेचकस की मदद से जो है ना मैं इसकी प्लेट निकाल चुका हूँ। और अब आपको जो है ना ये टाइमर चैन की हालत भी मैं दिखाता हूँ। अब जो है ना दोस्तों ये रूलर रबड़ का बोल्ट खोलेंगे। ये देखें दोस्तों, ये टेंशनल रॉड, पुश रॉड, इसे पुश रॉड भी कहते हैं और टेंशनल रॉड भी कहते हैं। और ये 14 नंबर का इसका बोल्ट जो है ना मैं खोलने वाला हूँ और उसके बाद ये टेंशनल रॉड मैं बाहर निकालूंगा और ये उसके बाद जो है ना ये रूलर रबड़ निकालूंगा और ये टाइमर चैन भी निकाल लूँगा। ये देखें दोस्तों, ये रबड़ इसका बिल्कुल ख़त्म हो गया है और ये टाइमर चैन भी बिल्कुल ख़त्म हुई पड़ी है। तो अब जो है ना ये अपना टाइमर चैन और ये रबड़ इसके नए लगाएंगे। टाइमर चैन भी नई लगाएंगे और इसके रबड़ जो है वो भी नए लगाएंगे दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये मैं अब टाइमर चैन और इसके रबड़ जो है ना मैं लगाने वाला हूँ। ये देखें दोस्तों, ये रूलर रबड़ का बोल्ट है और ये टाइमर चैन मैंने लगा दिया है और अब जो है ना ये इसका बोल्ट मैंने टाइट कर दिया है। तो दोस्तों ये देखें, अब ये इस तार की मदद से जो है ना ये टाइमर चैन निकालेंगे बाहर। बहुत ही आसान तरीका है इसकी फिटिंग का नई डालने का दोस्तों। ये देखें, मैंने तार इसके अंदर से ये बाहर निकालनी है और ऐसा ऐसा से खींचना है तो ये टाइमर चैन जो है ना ये बाहर निकल आएगी। ये देखें दोस्तों, ये टाइमर चैन भी मैंने निकाल लिया है और अब जो है ना इसका ये छोटा रूलर रबड़ लगाऊंगा। ये देखें दोस्तों, ये इसका छोटा रूलर रबड़ और उसके बाद जो है ना ये प्लेट भी लगाऊंगा और इसका टेंशनल रॉड भी लगाऊंगा। ये देखें दोस्तों, ये वो मैग्नेट प्लेट जो मैंने बाहर निकाली थी, अब इसको जो है ना ये शलग वगैरह लगा के मैं इसको फिट करने वाला हूँ। ये देखें दोस्तों, ये शलग लगा दी है। अब मैं इसको फिट करूँगा और इसके दो बोल्ट हैं, ये जो दो छोटे बोल्ट हैं ये मैं लगाऊँगा और
इसको अच्छे तरीके से जो है ना मैं टाइट करूँगा। ये बिल्कुल फिट आनी चाहिए। ये देखें, ये मैंने इसको बिल्कुल सेट कर दिया है। अब इसके बोल्ट लगाऊंगा मैं। ये देखें दोस्तों, ये फिट हो गई है। अब ये मैग्नेट मैं लगाने वाला हूँ दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये मैग्नेट की वाचल और ये मैग्नेट का बोल्ट। अब मैं इसको करूँगा टाइट करने के बाद मैं इसकी टैमेक फिट करूँगा। ये टैमेक चैन की टैमेक। ये देखें दोस्तों, 14 नंबर की गोटी से जो है ना मैं इसको टाइट करने वाला हूँ और मैग्नेट को टाइट कर रहा हूँ मैं। और ये देखें, मैंने टाइट कर दिया है। अब जो है दोस्तों, ये इसकी टैमेक फिट करने वाला हूँ मैं और ये पुश रॉड भी लगाऊंगा। ये देखें, ये पुश रॉड लगा दिया है और वो नीचे गिर गया है। अब ये पुश रॉड लगा के इसका स्प्रिंग लगाऊंगा और ये 14 नंबर का जो बोल्ट है इसका मैं टाइट करूंगा दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये मैंने बोल्ट भी लगा दिया है और 14 नंबर का इसको मैं टाइट कर रहा हूँ। ये देखें दोस्तों, ये टाइट हो गया है। अब मैं इसकी टैमेक फिट करने वाला हूँ। ये देखें दोस्तों, ये टैमेक गरारी और मैं इसकी फिटिंग करने वाला हूँ। इसका मैं आपको टॉप भी दिखाता हूँ कि किस तरीके से इसका जो है ना ये टॉप लगाया जाता है। ये देखें दोस्तों, ये फिट हो गई है। अब इसका टॉप चेक करेंगे दोस्तों। और ये देखें, ये एक धंधा जो है ना ये आउट है और अब मैं इसको दोबारा सेट करने वाला हूँ। ये देखें दोस्तों, ये हमारी टैमेक चैन जो है ना ये सेट हो गई है। अब इसके मैं बोल्ट लगाऊंगा और उसके बाद टिक्की लगाऊंगा। फिर इसके टैपेट वगैरह देखेंगे और फिर आपको स्टार्ट करके मैं चेक कराऊंगा। ये बिल्कुल आवाज़ भी ख़त्म हो गई होगी क्योंकि पहले बहुत काफ़ी ज़्यादा आवाज़ थी, तो इसीलिए जो है ना मैंने इसकी टैमेक चैन भी नहीं डाली है और इसके रूलर रबर जो है ना वो भी नए डाल दिए हैं। आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है। मैं आपको स्टार्ट करके ये चेक भी करवाता हूँ दोस्तों। मेरे साथ जुड़े रहिए। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें दोस्तों। वीडियो स्किप नहीं करनी, मुकम्मल देखनी है। और ये देखें दोस्तों, ये मैंने इसके बोल्ट लगा दिए हैं और इसकी जो ये गोल टिक्की है ना वो मैं लगा रहा हूँ। ये गोल टिक्की लगाने के बाद मैं इसको स्टार्ट करूँगा, इसके टैपेट करूँगा और उसके बाद मैं इसको स्टार्ट करूँगा और आपको दिखाऊँगा। और ये देखें दोस्तों, ये हमने जो है ना ये सेट कर लिया है और जो है ना ये आवाज़ भी बिल्कुल ख़त्म हो गई है। इसकी बिल्कुल साउंड बन गया है दोस्तों। ये मुकम्मल, अगर आपका मोटरसाइकिल भी आवाज़ करता है तो ये टैमेक चैन लाजमी चेक किया करें।